तो फ्रेंड्स आज का आम जाना कि यही टाइप वीडियो केमी बन पार चलतु यह वीडियो मध्यम सबकि जाना। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दिंतु। चलतु वीडियो स्टार्ट करनेबा। तो प्रथम आपण को काइन मास्टर को ओपन करने को पड़ो। मु काइन मास्टर टी ओपन कर नौची। काइन मास्टर टी ओपन कर सारापर आपने कौन करेंगे न्यू ऑप्शन को क्लिक करने। न्यू ऑप्शन को क्लिक कर सारापर आपन रेशियो टी 16.9 रखा पड़ो। 16.9 रखी सारापर आपन गोटे बैकग्राउंड टी रखा पड़ो जहाँकि मु मीडिया उपर क्लिक कर नौची एवं बैकग्राउंड उपर क्लिक कर नौची जहाँकि मु बैकग्राउंड टी ब्लैक रखी नौची। मुझे 20 सेकंड रखी दूची। 20 सेकंड रखी सारापर आपन पास ऑप्शन को क्लिक करने पड़ो। पास ऑप्शन को क्लिक कर सारापर आपन गोटे फोटो आने पड़ो। लेयर ऑप्शन को क्लिक करने पड़ो। लेयर ऑप्शन को क्लिक कर सारापर आपन मीडिया ऑप्शन को जीवे। मीडिया ऑप्शन को गलापर देखो मुझे गोटे फोटो ओपन कर नौची। ठीक सेमती 20 सेकंड रखीदे पड़ो। ठीक सेमती 20 सेकंड रखी सारापर आपन कौन करेंगे ना यहाँ जूम करने जमीक आप साइज हिसाब मैनेज रखा पड़ो। ठीक सेमती मुझे जूम कर नौची। जूम कर सारापर आपन कौन करेंगे पास ऑप्शन को क्लिक करने। पास ऑप्शन को क्लिक कर सारापर आपन मैंने गोटे लेयर ऑप्शन को जीवे। गोटे टेक्स्ट लिखा पड़ो। टेक्स्ट ऑप्शन को क्लिक करने। टेक्स्ट ऑप्शन को क्लिक कर सारापर आपन यहाँ लिखा पड़ो बलांगीर। ठीक सेमती मुझे बलांगीर लिखि नौची। बलांगीर लिखि सारापर आपन कौन करेंगे टी जूम करने। जूम कर सारापर फॉन्ट स्टाइल टी को चेंज करने। फॉन्ट स्टाइल टी को आपन रखा पड़ो रोबोट बोल्ड रखिनेवा। रोबोट बोल्ड रखी सारापर आपन कौन करेंगे यहाँ को अल्फा ऑप्शन को क्लिक करने। अल्फा ऑप्शन को क्लिक कर सारापर ठीक सेमती 45 रखीदे। 45 रखी सारापर आपन कौन करेंगे पास ऑप्शन को क्लिक करने। यही बलांगीर लेयर टी को ठीक सेमती 20 सेकंड रखा पड़ो। 20 सेकंड रखी सारापर आपन पास ऑप्शन को क्लिक करने। ठीक सेमती बलांगीर टी को चूज करने। बलांगीर लेयर टी चूज कर सारापर आपन इन एनिमेशन उपर क्लिक करने पड़ो। टिके ऊपर को स्वाइप करने पड़ो जहाँकि मुझे स्वाइप कर नौची एवं वाइप लेफ्ट रखा पड़ो। वाइप लेफ्ट रखी सारापर आपन कौन करेंगे ना पास ऑप्शन को क्लिक करने टिके आगे देवे और आउट एनिमेशन क्लिक करने पड़ो। आपन को आउट एनिमेशन क्लिक कर सारापर आप फेड देदेवे। फेड दे सारापर लास्ट पर्यंत आने। ठीक सेमती आपन टिके आगे देवे और फेड ऑप्शन क्लिक करने। आउट ऑप्शन एनिमेशन के जी फेड ऑप्शन क्लिक करने। तापर फ्रेंड्स आपन कौन करेंगे गोटे पेनजीटे आने क्लिक करने और मीडिया पर क्लिक कर नौची और जो पेनजीटी ओपन करने को चाहूँगी से पेनजीटी मुझे ओपन कर नौची। से पेनजीटी ओपन कर सारापर आपन कौन करेंगे धीरे धीरे एमती रखीदे। एमती रखी सारापर ये पेनजीटी को ठीक सेमती 20 सेकंड रखा पड़ो। पास ऑप्शन को क्लिक करने टिके आगे को ने की ऑप्शन को क्लिक करने और प्लस को ओपन करने। टिके आगे को ने प्लस ऑप्शन को क्लिक करने। तापर कौन करेंगे फ्रेंड्स देखो यही बोर्ड टी को धीरे धीरे आपण मैंने कौन करेंगे हाथ में एमती घिंची ने आग को एमती आनी सारापर आपण मैंने कौन करेंगे ना धीरे धीरे आपण इच्छा आनी पारे। तो मुझे आनी सारापर प्लस ऑप्शन को क्लिक कर नौची और लेयर ऑप्शन को क्लिक करने पुणी गोटे पेनजी आनी जहाँकि रही देखी नियंतु स्टैंड। एमती आनी सारापर आपन ठीक सेमती 20 सेकंड रखा पड़ो। ये स्टैंड टी को रखी सारापर आपको देखूँ एवं आमर भिडटे रेडी हो तो देखी नौन आप भिडटे एमती आसो। तो भिडटी एमती लगे चलन फ्रेंड्स मैंने आपण केमी लगे कमेंट सेक्शन में आपण मैंने कमेंट करें। धन्यवाद।